विलारिका ज्वालामुखी। इस ज्वालामुखी के विस्फोट के बाद ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और यह चिली के प्यूकॉन में एंडीज पर्वतमाला पर देखने को मिलेगा। 9000 की फीट की ऊंचाई पर स्थित यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है और इस ज्वालामुखी को शैतान का घर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शैतान का घर। और जहाँ से आप देखते हैं कि लावा निकलता है ना, जिस दरार से गैस निकलती है, उसी को आप लोग क्या कहते हैं? ज्वालामुखी कहते हैं, उसी दरार को।